तो गाइज मैं आपको आज अपनी फ्री फायर की आईडी दे रहा हूँ। अब मैं फ्री फायर ओपन करके आपको आईडी दे रहा हूँ। देख सकते हो ये हमारा फ्री फायर ओपन हो चुका है और ये मेरी प्रोफाइल है। देख सकते हो ये रही मेरी प्रोफाइल आईडी। देख सकते हो मेरी। जिस भाई को मेरे से कस्टम करना हो तो वो आ सकता है 1v1 में, कोई दिक्कत नहीं है भाई।